कहीं चले जाने का मन करता है, वहां जहां समंदर सा भार दिल में ना हो, बस समंदर हो। जहां पहाड़ों सी विशाल जिम्मेदारियां ना हो, बस पहाड़ हो। जहां हवाओं में बहते काम के सिलसिले ना हो, बस हवाएं हो। जहां सुबह जल्दी उठना मजबूरी ना हो, बस मन हो। ऐसी जगह बस चले जाने का मन करता है।